पापड़ खाते खाते मेरे पास एक कॉल आता है जिसमें मेरा कुरियर होता है। तो चलिए इस मज़ेदार से गैजेट की अनबॉक्सिंग करते हैं। काफ़ी मशक्क़त के बाद मैं इसे जैसे तैसे अनबॉक्स कर लेता हूँ। इस गैजेट की पैकिंग इतनी धांसू है कि खोलते खोलते मेरे पसीने छूट जाते हैं। सो फाइनली गाइस इसकी अनबॉक्सिंग हो चुकी है और आप देख सकते हैं कि ये एक फ़ैन है। ये काफ़ी नॉर्मल सा गैजेट है जिसे आप अपने गले में डाल के फ़ैन की तरह यूज़ कर सकते हैं। लेकिन जब मैं इसे दूसरी बार चालू करता हूँ तो ये नहीं चलता है। फिर मुझे समझ आता है कि इसकी बैटरी डेड हो चुकी है। तो चलिए इसे पहले चार्ज कर लेते हैं।